क्लीनिंग कराने का और करने का। ये आप देख रहे हैं कैड क्लीन हो रहा है, कितना ज़्यादा ज़ंग इसका आ रहा है। ये इसका आ गया जी CVT ऑयल FE SC20HR11, 4 लीटर आ गया इंजन ऑयल, 4.25 लीटर ये है 4.25। अस्सलाम फ्रेंड, आज जो मेरे पास गाड़ी आई है वो है टोयोटा ग्रैंडी 2016 मॉडल। वो हल्की-हल्की नॉकिंग कर रही है, हल्की-हल्की उसकी पिक अच्छी नहीं है और गाड़ी जो है थोड़ी स्मूथ नहीं है। 97,000 किलोमीटर चली हुई है, मगर जब गाड़ी वाले ड्राइव करेंगे तो उनको एकदम महसूस नहीं होता कि फ़ॉल्ट क्या है। जब 97,000 किलोमीटर या 80,000 किलोमीटर गाड़ी चल जाए तो उसके बाद आपको फुल मेंटेनेंस जो है वो करानी चाहिए, ताकि गाड़ी में एक्स्ट्रा इश्यूज़ ना आएँ। तो इस पे आई वीडियो है, वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। ये है जी करोला ग्रैंडी 2016 मॉडल। ये चेक करेंगे कि इसकी ये पिक कम क्यों हो गई और नॉकिंग क्यों कर रही है। अक्सर औकात नॉकिंग की वजह होती है फ्यूल अच्छा ना मिलना, एयर फिल्टर का बहुत गंदा होना, फ्यूल फिल्टर जो इसका है वो बिल्कुल चोक होना, इनटेक का बंद होना, स्पार्क प्लग की क्वालिटी नरम हो जाना। आज हम ये सब चेक करेंगे। तो हमने चेक किया है इसका इनटेक। इनटेक इतना गंदा नहीं है, यहीं से साफ हो जाएगा। और ऑक्सीजन सेंसर हमने खोला है, सेंसर 1 ये गंदा है, ये साफ करेंगे। इसे कोयल 1 2 3 4 ये बिल्कुल ठीक है, इनमें कोई मसला नहीं है। अच्छा, जब ये इनके ऊपर हल्का-हल्का जंग आ जाए, जैसे ये जंग आया हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि ये ख़राब है। ख़राब ये तब होती हैं जब ये शॉर्ट करें, करंट शॉर्ट करें। तो ये इग्निशन कॉइल इसकी बिल्कुल ठीक है, इनमें कोई मसला नहीं है। सिर्फ़ एक कॉइल में ज़ंग आया हुआ है, बकाया 3 में कोई ज़ंग नहीं है। तो जो थर्ड बॉडी का फ़िल्टर लगा होता है, जाली सी लगी होती है, ये जो है ये थोड़ी गंदी है, साफ़ कर लेंगे। हाँ, स्पार्क प्लग इसके 97 किलोमीटर 1000 किलोमीटर चल गए हैं, ये सही नहीं है, आगे से लीक कर रहे हैं और पीछे से भी बहुत कमज़ोर हो गया है। मतलब क स्पार्क प्लग काफ़ी कमज़ोर हो गए हैं, ये चेंज ही करने पड़ेंगे। इनका चेंज करने के अलावा कोई हल नहीं, क्योंकि ये SC20H11 है, ये ही हम चेंज करेंगे। ठीक है जी। और जो थर्ड बॉडी है इसकी, वो देखें ज़रा आप, ये भी इतनी गंदी नहीं करे, मैंने साफ़ करवाई थी पहले। और फ्यूल पम्प हमने बाहर निकाल लिया, ये हम चेक कर लेंगे, ये गंदा है। इसका कंटेनर भी गंदा है और फ़िल्टर भी इसका बहुत गंदा है। और ये छोटा फ़िल्टर है फ्यूल पम्प का, ये बड़ा फ़िल्टर है, इसको चेक करेंगे। अगर ये गंदा है तो साफ़ करेंगे। स्पार्क प्लग हम लोग चेंज करेंगे इसके। और जो इसका एयर फ़िल्टर है ये बिल्कुल ठीक है, मगर गाड़ी वाले फिर भी ले आए हैं, कह रहे हैं ये भी चेंज कर दें। और एयर सेंसर भी इसका हल्का-हल्का गंदा है, ये भी साफ़ करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसको बाहर निकाल लेंगे, इसको साफ़ कर लेंगे। अच्छा जी, ये चीज़ें हो गई थी। अब ये आ गया जिसका कटाटे मीटर, ये बहुत ज़्यादा चौक है, ये इंतहा का चौक है। देख रहे हैं आप? बिल्कुल बंद, थोड़ी-सी जगह खाली है जहाँ इसकी जो सुराख है वो खुले हुए हैं, अदरवाइज़ सारा ये चौक है। इसको आज हम कैट वाश से साफ़ करेंगे और आपको दिखाएँगे सारा कि ये किस तरह साफ़ होता है और कैट वाश से साफ़ करने की इसकी जो परफ़ॉर्मेंस है वो कैसी है। इसलिए कैट वाश लिक्विड जब से हमें मिला है, जब से ये आया है, हम ये यूज़ करते हैं, बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो सेंसर 2 भी हम लोगों ने खोल लिया है, लूज़ कर लिया है, इसको बाहर निकालते हैं और आपको दिखाता हूँ कि इसकी पोजीशन क्या है। ये आप देख रहे हैं बिल्कुल मट्टी से, कार्बन से भरा हुआ है, बिल्कुल बंद है, क्योंकि कैटालिटिक चोक है, तो ये इसके ऊपर इंतहा का कार्बन आया हुआ है और ज़ंग से ये भरा हुआ है। ये सेंसर ऑक्सीजन सेंसर 2 है, ये सेंसर ऑक्सीजन सेंसर 1 है। इनको हम अच्छी तरीके से क्लीन करेंगे और अल्ट्रासोनिक में क्लीन करेंगे और आपको इनका डिफरेंट दिखाएँगे आज इस वीडियो में कि ये अल्ट्रासोनिक पे कितने खूबसूरत साफ़ हो जाते हैं। बिल्कुल नए के नए आते हो जाते हैं। जो सेंसर 2 होता है उसकी वायर ज़रा लंबी होती है और ये बहुत गंदा हुआ है।
ये देखें जी, साफ़ करने से पहले इन दोनों की पोजीशन, जब ये साफ़ हो जाएंगे फिर आप देखना। ये हमने लगा दिया इन दोनों को अल्ट्रासोनिक के ऊपर। अब हम अल्ट्रासोनिक ऑन कर लेते हैं ताकि ये हो जाएं क्लीन। मशीन से साफ़ करना इनको बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ आप इसको बस मशीन पे भी साफ़ करके और एयर से भी साफ़ कर सकते हैं। अगर मशीन है तो मशीन पे साफ़ करें ताकि इनकी परफॉर्मेंस और बेहतर हो जाए। तो इनको हम करते हैं क्लीन। अब आ जाते हैं हम फ्यूल पंप की तरफ, उसके फ़िल्टर की तरफ। तो जैसे ही हमने उसको प्रेशर दिया है तो आप देखें कि ये अच्छा ख़ासा गंदा है, क्योंकि 97,000 किलोमीटर चल गया है। ये अभी यहीं साफ़ हो जाएगा, अच्छे तरीके से साफ़ और क्लीन हो जाएगा। ये जो फ़िल्टर है अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएगा और ये ही दोबारा करामत हो जाएगा और ईज़िली आप इसको 40 से 45,000 किलोमीटर तक इसको आप चला सकते हैं। तो उसको हम साफ़ कर लेंगे, थोड़ा बॉडी को हम क्लीन कर लेंगे। माशाल्लाह जो थर्ड बॉडी है वो क्लीन हो रही है और जो इसके पार्ट्स हैं जो हमने चेंज करने हैं, गियर ऑयल, इंजन ऑयल सब आ गया ओरिजिनल। देखें आप, ये इसका आ गया जी CVT ऑयल FE ग्रे सिलिकॉन मंगाई है थोड़ी इस्तेमाल करने के लिए। डिस्क पैड इसकी आगे जापानी ओरिजिनल। ये इसका ऑयल फिल्टर, स्पार्क प्लग ये आ गया इसके सब। SC20HR11 SC20HR11 ये जी रेडियम स्पार्क प्लग इसके आगे। इसका जी 4 लीटर आ गया इंजन ऑयल, 4.25 लीटर ये है, 4.25 4.2 है जी, 50030 है जी और 4.2 है इसके अंदर। ये हम चेंज करेंगे। ये इसका AC फिल्टर है, इसका ये एयर फिल्टर है और ये आ गया जी कैट वॉश। काफ़ी सारे कमेंट्स मुझे आए हैं कि रेट बताया करें। अच्छा, सुबह रेट और शाम और होता है, इसलिए मैं नहीं बता सकता। आप ये चीज़ें अगर लेनी, आपने ओरिजिनल पार्ट्स लेने हैं तो सदर में है एजाज ऑटो, यूनस ऑटो, शहद ऑटो, मिलान ऑटो। इन सब के नंबर आप गूगल से निकाल सकते हैं और इनसे रेट आप ले सकते हैं। अब हम जो है स्पार्क प्लग न्यू फिट करेंगे। ये जो स्पार्क प्लग है इनको हम फिट कर लेते हैं। स्पार्क प्लग फिटिंग के बाद हम इसका जो है ट्रांसमिशन ऑयल CVT FE वो खोलेंगे। हम इसका खोल लेंगे और ट्रांसमिशन ऑयल निकाल लेंगे। मगर आपने जब गाड़ी वर्कशॉप में आ जाए तो 2.5 घंटे 2-2.5 घंटे गाड़ी को ठंडा करने के लिए खड़ा करना है। जब गाड़ी ठंडी हो जाए तो तब आप लोगों ने इसका CVT ऑयल ड्रेन करना है। देख रहे हैं कितना गंदा हुआ है CVT ऑयल। अच्छा जी, आप देखें जी इसका अल्ट्रासोनिक बहुत करीब होने वाला है मुकम्मल। 600 सेकंड होते हैं इसके अल्ट्रासोनिक पे। इसको अल्ट्रासोनिक करने के लिए ऑक्सीजन सेंसर को, फ्यूल इंजेक्टर को, तो ये आप देखें कि ये अब कैसे साफ़ हुए हैं। ये माशाल्लाह अल्ट्रासोनिक हो गया। अब हम ऑक्सीजन सेंसर बाहर निकाल लेते हैं और आप ये देखें जी, देखिए माशाल्लाह नीट एंड क्लीन हो गए हैं, कितने ज़बरदस्त हो गए हैं, बिल्कुल साफ़ सुथरे हो गए हैं। अब हम इनकी फिटिंग करेंगे। टोयोटा ग्रैंडी का माशाल्लाह ट्रांसमिशन सम खुल गया है और ये देख रहे हैं आप अच्छा खासा नीचे से कर्ब बना है इसके सम के ऊपर। ये हम क्लीन करेंगे और इसका जो ट्रांसमिशन फ़िल्टर है इसको जो हम साफ़ करेंगे। 97,000 किलोमीटर चला है तो फर्स्ट टाइम इसका ट्रांसमिशन ऑयल चेंज हो रहा है। ट्रांसमिशन ऑयल चेंज करना चाहिए 80,000 किलोमीटर के ऊपर। और ये लगी हुई है इसकी किली, ये इसका रिंग है फिल्टर का और ये है किली लेवल किली। मतलब इस ये लगाते हैं तो इसके हिसाब से आपने ट्रांसमिशन ऑयल फिल करना होता है। ये इसके मैग्नेट हैं, बहुत गंदे हुए हुए हैं। और ये देखें जी इसके आगे है फ्यूल इंजेक्टर इसके काफ़ी गंदे हैं। ज़ाहिर बात है 97,000 किलोमीटर चल गई है, फर्स्ट टाइम खोल रहे हैं। आज इस गाड़ी की जो चीज़ें खुल रही हैं वो फर्स्ट टाइम खुल रही हैं, इससे पहले कभी ये खुली नहीं है। इनको हम अच्छी तरीके से साफ़ करते हैं। साफ़ करने के बाद हम इनको फिक्स करेंगे। इनको लगाते हैं मशीन के ऊपर। मशीन के ऊपर लगाने के बाद अल्ट्रासोनिक करेंगे, फ्लो टेस्ट करेंगे, ऑटो टेस्ट करेंगे। इनको मुकम्मल अच्छी तरीके से क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद हम फिट कर देंगे।
ये माशाल्लाह जो इसके हैं फ्यूल इंजेक्टर ये साफ़ हो गए। इनका फ्लो टेस्ट, ऑटो टेस्ट, लीक टेस्ट सब कुछ करके ये मुकम्मल तैयार हो गए माशाल्लाह, बेहतरीन हो गया। अब हम इनकी फिटिंग करते हैं और नीचे वाली इसकी सीलें और ऊपर वाली सीलें आपने चेक कर लेनी है, वो ख़राब तो नहीं है। उसके बाद आपने फिट करनी है। तो ये माशाल्लाह देख रहे हैं आप 1, 2, 3 एंड 4 सिलेंडर की इसकी इंजेक्टर सीलें हैं, बिल्कुल ठीक है। ये बिल्कुल सही है और इनटेक बिल्कुल साफ़ हो गया, इसको बाहर निकालने की ज़रूरत पड़ी नहीं है। ये बिल्कुल ठीक था क्योंकि ये कहते हैं कि टाइम पे हम एयर फ़िल्टर चेंज करते हैं और अच्छा वाला डालते हैं एयर फ़िल्टर। एयर फ़िल्टर अच्छा होगा तो इनटेक गंदा बहुत कम होगा। तो उसके बाद हम जो इसकी है जी थर्ड बॉडी, इसकी फिटिंग कर लेते हैं। अच्छा जी, थर्ड बॉडी के बाद हम आ जाते हैं जी इसके ट्रांसमिशन फ़िल्टर के ऊपर। ट्रांसमिशन फ़िल्टर को आपने अच्छे तरीके से साफ़ करना है, फिर इसको खुश्क करना है। इसकी में ज़रा-सा भी नमी या इसमें ज़रा-सा भी पेट्रोल वगैरह नहीं होना चाहिए, बिल्कुल इसको खुश्क करना चाहिए। उसके बाद जो इसका रिंग है, इसको अच्छी तरीके से फिक्स करना है ताकि ये सही बैठ जाए, ताकि यहाँ से ऑयल लीक ना हो, ताकि ईज़िली फ़िल्टर में ऑयल जाए और फ़िल्टर हो के ऑयल आगे ट्रांसमिशन में जाए। तो ये होता है इसका लेवल, इसे हम कहते हैं लेवल किल्ली, ये हम टाइट कर लेंगे। जब इसके सम में ट्रांसमिशन ऑयल फिल हो जाएगा, तो इससे बाहर आ जाएगा। बाहर आने के बाद आप नट लगा देंगे। नट लगाने के बाद आप थोड़ा-सा और ट्रांसमिशन ऑयल इसमें डाल देंगे। उसके बाद आप गाड़ी को करेंगे स्टार्ट और फिर करेंगे आप सीवीटी कैलिब्रेशन। तो ये सीवीटी ट्रांसमिशन ऑयल आप चेंज कर रहे हैं, तो आपने सीवीटी ऑयल प्रेशर कैलिब्रेशन लाज़मी करनी है। अब हम इसे करते हैं फिटिंग। फ्यूल पंप फ़िल्टर जो है, फ्यूल फ़िल्टर वो साफ़ हो रहा है। उसके बाद हम इसके फ्यूल इंजेक्टर फिट करेंगे। अच्छा जी, इस गाड़ी का पूरा मुकम्मल काम हो रहा है। इस काम के दौरान हर एक चीज़ को अच्छी एहतियात से फिटिंग करनी है। अगर यहाँ पे हम फ्यूल इंजेक्टर फिट कर रहे हैं और इसका नीचे वाली जो रबड़ की सील है, वो क्रैक है या सही बैठी हुई नहीं है, तो एयर लीक होगी, गाड़ी मिस फायरिंग करेगी, सारा काम आपका को मज़ा ही नहीं आएगा। तो आपने इसके स्पार्क प्लग अच्छे तरीके से टाइट करने हैं, इग्निशन कॉइल अच्छी तरीके से लगानी है, उनके ग्रिप अच्छी तरीके से फिट करने हैं, थ्रॉटल बॉडी को सही फिट करना है, कोई ग्रिप लूज़ ना हो। अच्छी तरीके से फिटिंग करने के बाद कंप्यूटर स्कैनिंग भी करनी होती है। अब जो है इस गाड़ी में वायरिंग जो है वो अच्छी स्कैनिंग करने के बाद फिट करनी है, होता है इसको फ्यूल इंजेक्टर की वायरिंग, इग्निशन कॉइल की वायरिंग, ये सब चीज़ें स्टेप बाय स्टेप आपने अच्छी तरीके से ग्रिप फिक्स करने हैं ताकि कोई एक भी ग्रिप लूज़ ना रहे, क्योंकि ये ईएफआई गाड़ी है, कंप्यूटराइज है। एक ग्रिप भी इसका इंजेक्टर का लूज़ रह जाए तो मिस फायरिंग होगी, गाड़ी पिक नहीं लेगी। इग्निशन कॉइल जो है उसकी ग्रिप लूज़ रह जाए या कोई भी ग्रिप लूज़ रह जाए तो मसला ही है। तो इसलिए आपने तसल्ली से काम करना है ताकि को बाद में इशू ना आए। कभी कभी ऐसा होता है कि ग्रिप लगाया है, उसका लॉक नहीं बैठा है और हम लोगों ने गाड़ी भेज दी है। जब गाड़ी चली है 1 दिन 2 दिन, तो उसके बाद ग्रिप दोबारा जो है बाहर आ गया, इंजन साइन आ गया है, गाड़ी ने मिसफायरिंग शुरू कर दी है। तो इस तरह करके तो स्टेप बाय स्टेप फ्यूल इंजेक्टर के ख़ास कर और इंजन कोयल के ये दोनों ग्रिप अच्छे तरीके से फिक्स लॉक में बैठने चाहिए, सही फिक्स होना चाहिए इनको तसल्ली करके तो फिर फिटिंग करनी चाहिए। जैसे कि आप देख रहे हैं, आप एक एक ग्रिप को अच्छी तरह से लगाना चाहिए। कंप्यूटराइज गाड़ी है, ये फ़ायदा है, हर चीज़ माशाल्लाह मुकम्मल अपनी जगह पे लग गई है। तो ये है जिसका ऑक्सीजन सेंसर ये साफ़ हो गया है, इसकी हम फिटिंग करते हैं। फिटिंग हो गई है। ऑक्सीजन सेंसर माशाल्लाह बहुत प्यारा साफ़ हुआ है, उसकी फिटिंग हो रही है ऑक्सीजन सेंसर 1 की। इसके बाद हम लोगों ने करना है इसका कैटालिटिक साफ़, वो एक डिफरेंट तरीके से हम करेंगे।
वो आपको दिखाना है। अच्छा जी, हम शुरू करते हैं कैटालिटिक कन्वर्टर को करते हैं क्लीन। इस दफ़ा हम लोगों ने कैटालिटिक कन्वर्टर को पूरा बाहर निकाला है। वैसे भी हम पूरा बाहर निकालते हैं, तो कैटालिटिक कन्वर्टर को पूरा बाहर निकाल के ही साफ़ करना चाहिए और कैट वॉश के साथ साफ़ करना चाहिए। पहले हम करेंगे इसको उल्टे तरीके से, डालेंगे कैट वॉश। जिस तरफ सलेंसर का मुँह होता है डिग्गी के साथ, उस साइड से हम डालेंगे कैट वॉश लिक्विड। तो देखिए आप, सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि ये किस तरह एक एक सुराख से निकलता है बाहर। ये देख रहे हैं आप, कितनी खूबसूरत तरीके से साफ़ हो रहा है। आप कैट वॉश लिक्विड से इसको साफ़ करेंगे तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा कैट क्लीनिंग कराने का और करने का। ये आप देख रहे हैं कैट क्लीन हो रहा है, कितना ज़्यादा जंग इसका आ रहा है बाहर, बहुत ज़्यादा इसके अंदर कार्बन है। क्योंकि ये बहुत चौका है, 97,000 किलोमीटर चला हुआ है, इसलिए फर्स्ट टाइम हो रहा है क्लीन। साथ हम डाल रहे हैं पानी, एक बोतल डालने के बाद हम डाल रहे हैं पानी, ताकि साथ साथ ये वॉश होता रहे। कैट वॉश डालने के बाद आप 3 से 4 मिनट या 4 से 5 मिनट का वेट करेंगे। उसके बाद आप पानी से इसको वॉश करेंगे। जब आप देखें कि ये साफ़ नहीं हुआ, दोबारा आप कैट वॉश डालेंगे इसके अंदर। तो इसके अंदर बहुत जंग है। तो आज ये एक नए तरीके से हम साफ़ कर रहे हैं। पहले उल्टे तरफ से हम लोगों ने इसको डाला है कैट वॉश लिक्विड, और हमने क्लीन किया है और सारा गंद आपको ट्रे में दिखा रहे हैं कितना निकला। अब ये एक और बोतल हमने खोली है, इसको हम डालेंगे सीधी साइड से, जिस तरफ इंजन की तरफ लगा होता है एग्जॉस्ट कैटलाइटर लगा होता है, ये इंजन वाली साइड है, जिधर से कार्बन जमा होता है इसके सुराखों के ऊपर। तो हम लोग पैप लगा के कीप लगा के एक एक सुराख के अंदर कैट वाश डाल रहे हैं, ताकि ये अच्छी तरीके से साफ़ हो जाए। ये कैटलाइटिक बहुत गंदा था, तो हम लोगों ने इस तरीके से इसको साफ़ किया है। अब हम डालेंगे पानी, ये देख रहे हैं आप, ये। अब आप देखें कि दूसरी साइड से कितना कार्बन आ रहा है। ये देख रहे हैं आप, कार्बन और जंग ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा, क्योंकि बहुत गंदा हुआ है। ये माशाल्लाह साफ़ पानी आना शुरू हो गया, तो कैटालिटिक कन्वर्टर साफ़ हो गया। इसने बहुत टाइम लिया हमारा। अब ये देखिए आप, एक एक सुराख इसका खुल गया है, अच्छे तरीके से ये हो गया है क्लीन, नीट एंड क्लीन हो गया पूरा का पूरा कैटालिटिक कन्वर्टर। इस तरीके से आप साफ़ करेंगे तो आप देख भी सकते हैं और साफ़ भी कर सकते हैं। हमेशा कैट वाश लिक्विड से साफ़ करें। ये माशाल्लाह कैटालिटिक कन्वर्टर माशाल्लाह मुकम्मल हो गया, क्लीन हो गया। अब हम इसको लगाते हैं सेंसर 2 की फिटिंग करते हैं। सेंसर 2 साफ़ हो गया था, हम लोगों ने अच्छी तरीके से साफ़ किया। अब हम इसको टाइट कर लेते हैं, उसके बाद हम कैटालिटिक कन्वर्टर गाड़ी में फिट कर लेते हैं। उसके बाद हम इसका ट्रांसमिशन सम लगाएँगे और ट्रांसमिशन ऑयल इसका चेंज करेंगे। अब हम इसका जो है फ्यूल पंप मुकम्मल साफ़ हो गया, फ़िल्टर साफ़ हो गया, और आप देखें फ्यूल टैंक भी बिल्कुल इसका साफ़ है। लाज़मी चेक किया करें कि अगर फ्यूल टैंक में कचरा है तो उसको भी साफ़ किया करें। तो अब हम फ्यूल पंप की फ़िटिंग करते हैं। फ्यूल पंप के बाद अब बारी आ गई है जी ट्रांसमिशन ऑयल फिलिंग की। इसके नट के ऊपर लिखा होता है FE, यही आपने डालना है, CVT FE। और जब तक गाड़ी 2 ढाई घंटे खड़ी ना हो, ठंडी ना हो, आपने CVT ऑयल ड्रेन नहीं करना है। उसके बाद सम खोल के फ़िल्टर खोल के अच्छी तरीके से साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद CVT ऑयल आपने डाल दें। डालने के बाद जैसे ही नीचे जिस नट से आप ड्रेन करते हैं वहाँ ऑयल आना शुरू हो जाए, तो आप समझ जाएँ कि इसका ट्रांसमिशन ऑयल का लेवल पूरा हो गया है। उसके बाद आप नट को अच्छी तरीके से टाइट कर लें, क्योंकि इसकी जो लेवल क्ली होती है इसके ट्रांसमिशन सम के अंदर ही होती है। देख रहे हैं, ये आना शुरू हो गया ट्रांसमिशन ऑयल CVT फिलिंग होने के बाद। इसके बाद आप नट को अच्छी तरीके से टाइट कर लें
और अब हम चेंज करेंगे इसमें इंजन ऑयल 534.2 की पैकिंग है ये, 4.25 लीटर की 1.8 गारंटी में आप यही डालेंगे पूरे का पूरा डब्बा, ज़रा सा भी ऑयल बचेगा नहीं। अल्ट्रस में भी आप यही डालेंगे 1.8 में 4.2 4.25 लीटर इसमें आता है इंजन ऑयल। तो अभी से ऑयल भी फिल हो गया, इंजन ऑयल भी फिल हो गया। आप चेक कर लेते हैं इंजन कूलेंट रेडिएटर में बिल्कुल पूरा है और अच्छा है, बिल्कुल चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और जो इसका रिजर्व बोतल के अंदर इसका कूलेंट है वो भी ठीक है, वो भी चेंज करने का ज़रूरत नहीं है। और जो इसका है जी फ़ैन बेल्ट इसका बिल्कुल ठीक है, ये भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लगा लेते हैं इसका एयर मास फ्लो सेंसर, इसको हमने साफ़ कर लिया, देख रहे हैं आप अच्छी तरीके से क्लीन कर लिया है। इसको हम लगा लेते हैं, फिट कर लेते हैं जी। माशाल्लाह जी गाड़ी स्टार्ट हो गई। थोड़ा सा लम्हा लिया, फ्यूल पम्प फ्यूल इंजेक्टर खुले हुए थे, उसकी वजह से इसका ट्रांसमिशन ऑयल, इंजन ऑयल, एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर, स्पार्क प्लग, कैटलिटिक वाश, इनटेक ठीक था इसका, थोड़ा बॉडी, सेंसर 1 सेंसर 2, ये सब चीज़ें क्लीन हुई हैं। तो अब हमें इसकी करनी है जी, एक तो थ्रॉटल बॉडी रीसेट करनी है ताकि जो आरपीएम है ये आ जाए नीचे। तो जाते हैं करोला में, विदाउट जो है ये पुश स्टार्ट है, तो करते हैं ओके। तो ये चली है गाड़ी जी 97,000 किलोमीटर चली हुई है। तो आपने देखा कि कैट वाश 2 लगे इसको कैटलिटिक को वाश करने में, बहुत ज़्यादा गंदा था कैटलिटिक। तो भाई कह रहे थे कि हर दफ़ा एक की वीडियो होती है, मगर देखना इस वीडियो में मैंने आपको दिखाया है कि कैटलिटिक आप इस तरह भी साफ़ कर सकते हैं, और कम से कम 2 बोलते होनी चाहिए कैटलिटिक की जब इतना गंदा हो कैट वाश की। फिर मैंने दिखाया आपको कि इंजन ऑयल 4.2 डलता है इसके अंदर, ये हो गया। अब ये सारा काम होने के बाद जो है आप थ्रॉटल रीसेट करेंगे, 0 पॉइंट कैलिब्रेशन करेंगे, ये चीज़ें। तो मेरा ये होता है चलें हर दफ़ा कोई ना कोई नई चीज़ है तो बंदे के पास नॉलेज चला जाए और उस हिसाब से जो है काम हो जाए, ताकि आपके इल्म में भी इजाफ़ा हो जाए। तो 97 चली हुई है ये गाड़ी, और 2016 मॉडल है, 2016 मॉडल है, और 97,000 किलोमीटर चली हुई है। और ये चीज़ें सारी फर्स्ट टाइम हुई हैं इसकी, सब चीज़ें। अब करते हैं जी कंप्यूटर स्कैनिंग, गाड़ी की हल्की हल्की नॉकिंग करना और हल्का पे कम होना, यही फॉल्ट थे इसके जो आपने देखे। अच्छी तरीके से काम हो गया, कंप्यूटर स्कैनिंग की है, सब नॉर्मल है। अब हम जाएंगे इंजन में जाके इसकी थ्रॉटल को करेंगे रीसेट, क्योंकि पहले आपका हेल्थ रिपोर्ट लेना ज़रूरी है, अगर कोई एरर है तो उनका क्लियर करना ज़रूरी है। उसके बाद आप थ्रॉटल कर लेंगे रीसेट, स्विच को गाड़ी को करेंगे बंद, स्विच को करेंगे ऑन और करेंगे ओके, तो थ्रॉटल हो जाएगी रीसेट, करेंगे ओके। कंप्लीट हो गया। अब करते हैं हम स्टार्ट, गाड़ी स्टार्ट हो गई और गाड़ी फ़ौरन स्टार्ट हो गई, और आरपीएम इसका फ़ौरन नीचे आ गया। जैसे जैसे गाड़ी का टेम्परेचर बढ़ेगा आरपीएम नीचे आ जाएगा। अब हम करेंगे इसकी 0 पॉइंट कैलिब्रेशन पहले करेंगे, सॉरी ऑयल सीवीटी ऑयल प्रेशर कैलिब्रेशन। तो वो करने के लिए हमें मेमोरी रीसेट करनी पड़ेगी। हम क्लिक करेंगे मेमोरी रीसेट पे, फिर करेंगे ओके। ये 45 सेकंड मांग रहा है। अब कह रहा है कि इंजन को ऑफ कर दें और स्विच को
ऑन कर दें। ठीक है जी, ऑन हो गया। इग्निशन स्विच ऑफ एंड बैक ऑन, ओके हो गया जी। अब हमें करना है 0 पॉइंट कैलिब्रेशन यहाँ पे। अब हम करेंगे इसको ओके। वो कह रहा है गाड़ी पी पे होनी चाहिए, पार्क पे होनी चाहिए और सीधी होनी चाहिए और कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए। हम करेंगे ओके। तो ये आ गया जी, 0 पॉइंट कैलिब्रेशन कंप्लीट हो गया, हमने कर दिया ओके। अब हम करेंगे इसको स्टार्ट, गाड़ी स्टार्ट हो गई। अब हम करेंगे ऑयल CVT ऑयल प्रेशर कैलिब्रेशन, करेंगे इसको क्लिक, फिर करेंगे हम ओके, फिर करेंगे ओके। अभी ये कह रहा है कि 30 सेकंड के लिए इस इग्निशन को ऑफ़ कर दें, तो हम 30 सेकंड के लिए इसको ऑफ़ कर देते हैं। 2 3 4। अभी वो कह रहा है स्विच को ऑन करें 2 सेकंड के लिए, ऑन किया, फिर करें स्टार्ट कर दी। अभी हम करेंगे इसको यहाँ पे ओके। ये RPM बढ़ गया, देख रहे हैं आप। अभी CVT कैलिब्रेशन इसकी हो रही है, देख रहे हैं, कह रहा है वेट करें। और CVT कैलिब्रेशन करने के लिए गाड़ी का सीधा होना बहुत ज़रूरी है। ये देखें माशाल्लाह CVT कैलिब्रेशन होगी, कंप्लीट होगी। हम करते हैं ओके, ये ओके हो गया। अभी इसकी CVT जो कैलिब्रेशन है वो कंप्लीट हो गई है, क्योंकि हमने इसका गियर ऑयल चेंज किया है, तो कैलिब्रेशन करना बहुत ज़रूरी था। एक तो थोड़ा बॉडी खोली है, उसको रीसेट करना, दूसरा CVT कैलिब्रेशन जो है वो करना बहुत ज़रूरी था। दोनों हो गए माशाल्लाह। तो ये देखें, क्या था, क्लिक किया और ये कंप्लीट आ गया। ठीक है जी, हम लोगों ने गाड़ी की ड्राइव की है, इसको चला के चेक किया है, गाड़ी की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो गई है, गाड़ी माशाल्लाह A1 हो गई है। माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज़ 5 टाइम कैम करें, दूसरी पढ़ें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।